नमस्कार दोस्तों, आपका मेरे YouTube चैनल में स्वागत है। दोस्तों मैं हूं संतोष कुमार और आज बात कर रहे हैं दोस्तों रेस्टाक्लिन 500 mg कैप्सूल के बारे में। दोस्तों रेस्टाक्लिन 500 mg कैप्सूल का उपयोग किस बीमारी में किया जाता है और इस कैप्सूल का दोस्तों डोज क्या है और साइड इफेक्ट क्या, आपको सारी जानकारी दोस्तों हम इसी वीडियो में बताएंगे। तो चलिए दोस्तों, अगर आप मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ दोस्तों सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसे ही स्वास्थ्य संबंधी जानकारी आप सबसे पहले देख सके। तो चलिए शुरू करते हैं रेस्टाक्लिन 500 mg कैप्सूल का फुल रिव्यू। दोस्तों रेस्टाक्लिन 500 mg कैप्सूल एबॉट फार्मा की एक बेस्ट प्रोडक्ट है और अगर इस कैप्सूल के प्राइस की बात करें तो 26 रुपये 60 पैसा है, जो अमूमन बहुत किफ़ायती कीमत है। दोस्तों रेस्टाक्लिन 500 mg 10 कैप्सूल के स्ट्रिप में आती है और ये आपको किसी भी मेडिकल में आसानी से मिल जाएगी। दोस्तों अगर रेस्टाक्लिन 500 mg कैप्सूल का उपयोग की बात करें तो रेस्टाक्लिन 500 mg कैप्सूल का उपयोग बैक्टीरिया के कारण होने वाले संक्रमण को प्रभावी ढंग से इलाज करने में किया जाता है। और ये दोस्तों रेस्टाक्लिन 500 mg कैप्सूल एक बहुत बढ़िया एंटीबायोटिक है। इसके साथ ही दोस्तों इस कैप्सूल का उपयोग निमोनिया, खांसी सर्दी, अगर आपको नॉर्मली खांसी सर्दी है तो उस बीमारी में भी दोस्तों इस टैबलेट का उपयोग काफ़ी किया जाता है। मुहासे, टॉन्सिल, अगर आपको पानी घुटने या खाना घुटने में दोस्तों दिक्कत है तो उस स्थिति में भी दोस्तों इस टैबलेट का उपयोग काफ़ी किया जाता है। गले में दर्द, यूरिन इन्फेक्शन, यौन संचारित बीमारी, गनोरिया जो कि यौन संचारित बीमारी के में ही आती है, सिफिलिस जैसे दोस्तों खतरनाक बीमारी में इस टैबलेट का उपयोग काफ़ी किया जाता है। दोस्तों इस कैप्सूल का उपयोग ज़्यादातर खांसी सर्दी और छोटे मोटे घाव घोंस में भी दोस्तों इस टैबलेट का उपयोग किया जाता है। और अगर गले में टॉन्सिल हो जाए तो उस स्थिति में भी दोस्तों इस टैबलेट का उपयोग काफ़ी किया जाता है और यह लोकप्रिय दवाई है। दोस्तों रेस्टाक्लिन 500 mg कैप्सूल में अगर कंपोजिशन की बात करें तो इस कैप्सूल में कंपोजिशन है टेरासाइक्लिन 500 mg। दोस्तों इस टेरासाइक्लिन एक एंटीबायोटिक है और इस कंपोजिशन का दोस्तों काम क्या है हम अपने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे चुके हैं, आप वहां भी देख सकते हैं। दोस्तों रेस्टाक्लिन 500 mg कैप्सूल शेड्यूल एस ड्रग्स में आती है और यह डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के बगैर दोस्तों इस कैप्सूल को नहीं खरीदें। दोस्तों अगर रेस्टाक्लिन 500 mg टेबलेट का अगर साइड इफेक्ट की बात करें तो अमूमन इस कैप्सूल को बहुत साइड इफेक्ट बहुत कम देखा जाता है। फिर भी अगर इस टेबलेट का दोस्तों साइड इफेक्ट है मतली या उल्टी, चक्कर आना, शरीर पर लाल चकत्ते, धुंधली दृष्टि, अगर आपको दोस्तों ऐसी शिकायत है तो आप नज़दीकी डॉक्टर से मिलें। दोस्तों इस टेबलेट की अगर सुरक्षित की बात करें तो यह टेबलेट प्रेग्नेंट अवस्था में इस टेबलेट का उपयोग दोस्तों नहीं करें। और दोस्तों अगर इस टेबलेट का उपयोग की बात करें तो डोज की बात करें तो यह टेबलेट 12 वर्ष से ऊपर के व्यक्ति को एक गोली सुबह शाम ले सकते हैं। और इस कैप्सूल का दोस्तों उपयोग हम भी अपने पेशेंटों पे करते हैं और इसकी रिजल्ट काफ़ी एक्सीलेंट देखने को मिलती है। चलिए दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। अगर आप अभी तक मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ दोस्तों सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए।